हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बालापीर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, हमारे पास एक टीवी आया है बनने के लिए, और यह टीवी जो है दोस्तों चाइना CRT टीवी है। इसमें चाइना बोर्ड लगा हुआ है। आगे से देख रहे हैं इसका पैनल बटन। यह पैनल जो है दोस्तों इसका बदला हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों इसको हम बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको टीवी स्टार्ट करके दिखा देते हैं कि आखिर इस टीवी में प्रॉब्लम है क्या। तो दोस्तों चलिए हम टीवी में सीरीज सप्लाई देंगे। तो दोस्तों हमने इसमें सप्लाई दे दिया है, और देखिए यहाँ पर पावर इंडिकेटर, दोस्तों यहाँ का पावर इंडिकेटर हमारा जल गया है, और टीवी दोस्तों हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है, और टीवी से घुरघुर की आवाज़ आ रहा है। चलिए आपको साउंड अच्छी तरह सुना देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये साउंड आप अच्छी तरह सुन लीजिए। यह टीवी जो है दोस्तों गुरगुरा रहा है, लेकिन जो है टीवी दोस्तों हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है। हमारा पावर इंडिकेटर भी जल रहा है। ठीक है, तो दोस्तों इसी को हम आज बनाएंगे। तो सबसे पहले टीवी को खोलेंगे, और टीवी के खोल कर पीछे चलेंगे और चेक करेंगे कि आखिर जो है तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है क्या। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है वह पावर सप्लाई का प्रॉब्लम है। ठीक है, पावर सप्लाई और हॉरिजॉन्टल सेक्शन, यही दो सेक्शन का दोस्तों प्रॉब्लम है। तो चलिए हम चेक करते हैं कि सबसे पहले हॉरिजॉन्टल सेक्शन में हमारा खराबी है कि पावर सप्लाई में खराबी है। तो दोस्तों हमने टीवी खोल दिया है, और देखिए दोस्तों इसमें चाइना किट लगा हुआ है, और इसका जो पावर सप्लाई है वह यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगाया गया है दोस्तों। ठीक है, ये दोस्तों इसका रेगुलेटर सर्किट फेल कर गया है। उसके बाद दोस्तों इसमें यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगा हुआ है। इसको लोग कहीं कहीं मैजिक किट भी लोग कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करेंगे। आउटपुट वोल्टेज में दोस्तों हम 110 वोल्ट, 27 वोल्ट और 11-12 वोल्ट और 16 वोल्ट की सप्लाई चेक करेंगे कि हमारा सप्लाई ओके है कि नहीं है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले वही सप्लाई चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें टीवी में सप्लाई दे दिए हैं। चलिए एक बार आपको आवाज़ भी सुना देते हैं। ये देखिए दोस्तों इसमें गुरगुराहट है, और सबसे पहले आपको AC वोल्टेज चेक करके दिखा देते हैं कि हमारा AC वोल्टेज यहाँ पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देखिए दोस्तों हमारा AC वोल्ट यहाँ पर आ रहा है। अब आपको DC वोल्ट चेक करा देते हैं कंडेंसर पे। ये देखिए दोस्तों हमारा वोल्टेज भी यहाँ DC वोल्टेज कंडेंसर पे बता रहा है। तो अब हमको चेक करना है दोस्तों 110 वोल्ट। तो हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो दोस्तों हमारा 110 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर आउटपुट में नहीं दिखा रहा है, नहीं बता रहा है। अब दोस्तों हम 27 वोल्ट की सप्लाई चेक करेंगे वर्टिकल सेक्शन की। यह भी दोस्तों हमारा सप्लाई नहीं आ रहा है। फिर दोस्तों यहाँ पर हम सप्लाई चेक करेंगे, तो यहाँ पर देखिए 7 वोल्ट बता रहा है, जबकि हमारा यहाँ पर 11 से 12 वोल्ट की सप्लाई बताना चाहिए था। यहाँ पर दोस्तों 3 वोल्ट, यहाँ पर दोस्तों 15-16 वोल्ट की सप्लाई आना चाहिए था, जो साउंड सेक्शन को जाता है। ठीक है, तो दोस्तों हमारा सप्लाई में डिस्टर्बेंस है। तो सबसे पहले करेंगे यह कि टीवी को बंद करते हैं, और दोस्तों हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो सप्लाई गया है, देखिए यहाँ से यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। ये वाला जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है जो हॉरिजॉन्टल सेक्शन को देखिए सप्लाई दे रहा है 110 वोल्ट। तो हम सबसे पहले इस रेजिस्टेंस को ओपन कर देते हैं, एक पिन को। उसके बाद दोस्तों चेक करेंगे, अगर इसको रेजिस्टेंस को ओपन करने से दोस्तों हमारा यहाँ पर सप्लाई अगर सही हो जाता है तो हमारा शॉर्ट जो है दोस्तों ये हॉरिजॉन्टल सेक्शन में है। अगर सप्लाई इस रेजिस्टेंस को ओपन करने के बाद भी दोस्तों नहीं होता है, हमारा सप्लाई वोल्ट जस का तस रह जाता है, तो हमारा खराबी दोस्तों पावर सप्लाई में है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करा के दिखाते हैं। तो दोस्तों हमने इस रेजिस्टेंस को ओपन कर दिए हैं। अब दोस्तों हम सप्लाई को चेक करेंगे और वोल्टेज देखेंगे। तो चलिए हम सप्लाई देते हैं टीवी में। दोस्तों वीडियो का अंत तक ध्यान पूर्वक देखिए, तभी आप पूर्ण रूप से समझें। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग से सब्सक्राइब लिखे हुए को टच कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम इसमें सप्लाई दे दिए हैं टीवी में। अब जो है दोस्तों हम चेक करते हैं यहाँ पर 110 वोल्ट। तो दोस्तों हमारा 110 वोल्ट नहीं आ रहा है अभी भी, जबकि हम यहाँ का रेजिस्टेंस भी दोस्तों ओपन कर दिए हैं। यहाँ पर देखते हैं दोस्तों वर्टिकल सेक्शन की सप्लाई यहाँ भी नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जितना पहले बता रहा था उतना ही दोस्तों अभी भी बता रहा है, और यहाँ भी जो तो दोस्तों जितना पहले बता रहा था उतना सप्लाई बता रहा है। तो दोस्तों हमारा खराबी जो है पावर सप्लाई में है। तो टीवी का सबसे पहले हम सप्लाई बंद कर देते हैं, और टीवी के दोस्तों
हम सबसे पहले इस डायोड को चेक करेंगे, 110 वोल्ट डायोड को, क्योंकि डायोड जब जलता है तो दोस्तों इस किस्म का फॉल्ट आता है। तो चलिए डायोड को चेक करके दिखाते हैं। तो दोस्तों जब डायोड हमारा शॉर्ट रहेगा तो मीटर से सीटी की आवाज़ आएगा ऐसे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले डायोड चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा 110 वोल्ट का जो डायोड है दोस्तों शॉर्ट बता रहा है। अब मीटर का प्रोड उलट के चेक करते हैं। ये देखिए दोस्तों यह दोनों साइड से शॉर्ट बता रहा है। अब दोस्तों इस डायोड को चेक करते हैं। तो यह डायोड दोस्तों हमारा सही है, वर्टिकल सेक्शन को जो सप्लाई जाता है। ये देखिए दोस्तों ये बिल्कुल ठीक बता रहा है, इसमें से मीटर में से सीटी की आवाज़ नहीं आ रहा है। आगे का सप्लाई दोस्तों चेक करते हैं। यह भी डायोड दोस्तों हमारा सही दिखा रहा है, इसमें से किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। ये देख लीजिए दोस्तों। अब आगे देखिए दोस्तों, यह भी दोस्तों हमारा डायोड सही है, इसमें भी किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा दोस्तों 110 वोल्ट का डायोड शॉर्ट है, ठीक है। तो दोस्तों हम इस डायोड को निकाल लेते हैं बाहर, और उसके बाद बाहर निकालने के बाद भी दोस्तों हम एक बार इसको पुनः चेक कर लेंगे। और दोस्तों किसी प्रकार का कोई भूल चूक हो तो क्षमा करेंगे। तो दोस्तों हमारा डायोड निकल गया है। ये देखिए दोस्तों डायोड ये नीचे गिर गया है, ये है डायोड दोस्तों। अब दोस्तों इसको डायोड को हम पुनः एक बार चेक कर लेते हैं मीटर से। चलिए दोस्तों इस डायोड को देख लीजिए, चेक करके दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों यह शॉर्ट दिखा रहा है दोनों साइड से दोस्तों, यह शॉर्ट बता रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हमको यह डायोड नया लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों इस डायोड का नंबर है बताते हैं। तो दोस्तों इस डायोड जो पहले से किट में लगा हुआ था उसका नंबर है दोस्तों HER 207, ठीक है, HER 207, यही दोस्तों इस डायोड का नंबर है। तो दोस्तों हम यह देखते हैं कि इस डायोड हमारे पास है कि नहीं है, अन्यथा दोस्तों हम इसके जगह पर दूसरा डायोड लगाएंगे। दोस्तों हमारे पास सेम नंबर का डायोड नहीं है, तो हमारे पास जो डायोड है दोस्तों वह है, ये देखिए इसका दोस्तों नंबर है RU3A, ठीक है, RU3A, यही दोस्तों इस डायोड का नंबर है। तो दोस्तों हम इसके जगह पर यह जो वाला जो डायोड है दोस्तों जो 207 HER 207, इसके जगह पर दोस्तों हम RU3A डायोड लगाएंगे दोस्तों, ठीक है। और दोनों का मोटाई दोस्तों डायोड का सेम है, और दोस्तों हर डायोड में दोस्तों नेगेटिव पॉजिटिव होता है। तो देखिए दोस्तों इस डायोड में भी नेगेटिव पॉजिटिव है, आपको पहले भी बताए हैं कई एक वीडियो में। तो ये जो उजला धारी आप देख रहे हैं दोस्तों, यह पॉजिटिव का धारी है, यह पॉजिटिव का चिन्ह है, तो यह पॉजिटिव साइड रहेगा। और यह काला वाला जो है दोस्तों नेगेटिव का चिन्ह है, तो यह नेगेटिव साइड रहेगा। तो किट में भी दोस्तों सिंबल बना हुआ रहता है, आपको किट दिखा देते हैं नज़दीक से एक बार। देखिए दोस्तों ये वाला जो आप पोर्शन देख रहे हैं इस साइड वाला, यह पॉजिटिव का चिन्ह है, नोखी वाला जो इधर, और तीर के पीछे साइड वाला दोस्तों यह नेगेटिव का चित्र है, यह पॉजिटिव है और यह नेगेटिव है। देखिए दोस्तों यहाँ भी है, इस डायोड में सिंबल बना हुआ है, यह पॉजिटिव है और यह दोस्तों नेगेटिव है। तो डायोड भी दोस्तों हम सेम ऐसे ही लगाएंगे। तो यह दोस्तों डायोड हमारा ऐसे लगेगा इसमें, ठीक है, यह पॉजिटिव है तो पॉजिटिव को पॉजिटिव में, और ये साइड नेगेटिव है तो नेगेटिव को नेगेटिव में लगाएंगे। तो इस डायोड को दोस्तों हम इस किट में लगा कर सोल्डिंग कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको वोल्टेज फिर चेक करके दिखाएंगे। दोस्तों इस डायोड को हमने सोल्डिंग कर दिया। अब चलिए आपको सप्लाई देते हैं और दोस्तों वोल्टेज नाप के दिखा देते हैं कि हमारा वोल्टेज सही हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। और दोस्तों सीरीज सप्लाई देंगे। तो दोस्तों टीवी में हमने सप्लाई दे दिया है और गुरगुराहट की आवाज़ दोस्तों हमारे टीवी से ख़त्म हो गया है। अब चलिए सप्लाई नाप लेते हैं कि हमारा 110 वोल्ट बना कि नहीं। ये देखिए दोस्तों हमारा 115 वोल्ट यहाँ पर बन गया है, ठीक है। तो दोस्तों जब इस पर लोड पड़ेगा तो 110 वोल्ट से यह नीचे चला जाएगा, कुछ नीचे हटेगा। और यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर 24 वोल्ट, यह भी वोल्ट हमारा सही बता रहा है। यहाँ देखिए दोस्तों 11-12 वोल्ट, यह दोस्तों हमारा वोल्टेज सही हो गया है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए 16 वोल्ट,
तो यह दोस्तों हमारा वोल्टेज सही हो गया। तो हमारा जो खराबी था जो यह डायोड था। तो दोस्तों अब डायरेक्ट हम दोस्तों यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस हॉरिजॉन्टल सेक्शन का निकाले थे, इसका हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो सप्लाई काट दिए थे, इसको दोस्तों हम अभी नहीं जोड़ेंगे। हम यहाँ पर दोस्तों पहले 110 वोल्ट टेस्टिंग लैंप लगाकर वोल्टेज चेक कर लेंगे अच्छी तरह। उसके बाद जो है दोस्तों हम इसका वोल्टेज आगे जो है दोस्तों इसको सप्लाई देंगे। तो चलिए दोस्तों ये रहा हमारे पास बल्ब, टेस्टिंग बल्ब। अब दोस्तों इसको हम 110 वोल्ट पिन पर दोस्तों सोल्डिंग कर देंगे। और यह बल्ब जो है दोस्तों हमारा 100 वाट 250 वोल्ट का बल्ब है। और दोस्तों 110 वोल्ट की हम सप्लाई में लगाकर और लोड देंगे और इसका वोल्टेज नापेंगे। चलिए दोस्तों अब हम टीवी में सप्लाई देते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने टीवी में सप्लाई दे दिया। हमारा टेस्टिंग बल्ब भी जला है, लेकिन पूरी तरह नहीं जला है, सीरीज जला है। तो दोस्तों चलिए अब 110 वोल्ट की सप्लाई आपको नाप के दिखाते हैं। आप ध्यानपूर्वक देखिए दोस्तों, ये देखिए 105 वोल्ट, यह वोल्टेज हमारा सही है दोस्तों। पहले 115 वोल्ट बता रहा था, लोड पे 105 वोल्ट हो गया। तो दोस्तों हमारा सप्लाई बिल्कुल सही हो गया है, इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए इसको हम सप्लाई काट देते हैं। अब जो है दोस्तों हम यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस को जोड़ेंगे, हॉरिजॉन्टल सेक्शन के रेजिस्टेंस को, और हॉरिजॉन्टल सेक्शन में सप्लाई देंगे। अगर सप्लाई देने पर हमारा यह डायोड जो है दोस्तों अगर जल जाता है फिर 110 वोल्ट वाला, तो दोस्तों हमको EST बदलना पड़ेगा। ठीक है, डायरेक्ट जो है दोस्तों हमको EST नया लगाना पड़ेगा और यह डायोड भी नया लगाना पड़ेगा, तब जाके यह टीवी बनेगा। अगर दोस्तों हमारा सप्लाई देने के बाद टीवी चालू हो जाता है तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। हम इसलिए आपको बता रहे हैं दोस्तों क्योंकि सप्लाई का डायोड जला है। तो सप्लाई का डायोड क्यों जला है, आगे कोई भार पड़ा होगा तब जला है, इसलिए दोस्तों हम बता रहे हैं कि EST दोस्तों अगर डायोड हमारा जल जाएगा तो EST भी बदलना पड़ेगा। तो चलिए हम पहले टेस्टिंग लैंप को हटा देते हैं और दोस्तों अब हॉरिजॉन्टल सेक्शन को हम सप्लाई देंगे। हॉरिजॉन्टल सेक्शन में सप्लाई देने से पहले दोस्तों हमको एक बार हॉरिजॉन्टल आउटपुट जो ट्रांजिस्टर लगे हुए रहते हैं इसको एक बार पुनः दोस्तों हम चेक करेंगे ज़रूर, क्योंकि यह शॉर्ट नहीं बताना चाहिए। तो यह जो दोस्तों हमारा ट्रांजिस्टर शॉर्ट नहीं बता रहा है, ठीक बता रहा है। आगे देख लीजिए, यह दोस्तों दोनों साइड से मीटर बता रहा है। यह दोस्तों मीटर का प्रोड उल्टा सीधा दोनों साइड से बता रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हम शंका समाधान दूर करने के लिए इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल के एक बार दोस्तों हम चेक कर लेंगे। तो ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको भी चेक करके दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों हम इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लिए है यहाँ से। एक बार दोस्तों इसको आप चेक कर लेंगे और आप भी देख लीजिए दोस्तों। ये देखिए दोस्तों एक साइड से तो ये बताया, ये दोनों किनारे वाला दोस्तों शॉर्ट रहता है। बीच वाले से चेक करते हैं तो दोस्तों ये देखिए इसका रेजिस्टेंस वैल्यू दोस्तों सही नहीं बता रहा है। ट्रांजिस्टर का रेजिस्टेंस वैल्यू सही नहीं बता रहा है। अब मीटर का प्रोड उलट के चेक करते हैं दोस्तों। 4 से 500 के बीच में दोस्तों रेजिस्टेंस वैल्यू बताना चाहिए था। ये देखिए दोस्तों यह मीटर का प्रोड दोनों साइड से दोस्तों यह दिखा रहा है। ठीक है, यानी दोस्तों यह ट्रांजिस्टर हमारा खराब हो गया है। तो हो सकता है दोस्तों इस ट्रांजिस्टर को खराब होने की वजह से ही दोस्तों हमारा 110 वोल्ट सप्लाई का डायोड जला था। तो दोस्तों इसके जगह पर इसका दोस्तों नंबर है 1803। तो दोस्तों इसके जगह पर हम 1803 नया ट्रांजिस्टर आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यह रहा दोस्तों 1803 न्यू ट्रांजिस्टर और यह पुराना वाला ट्रांजिस्टर है। तो चलिए नया ट्रांजिस्टर को हम चेक करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों यह 523 ओम्स रेजिस्टेंस वैल्यू बता रहा है। इस पर भी दोस्तों 490 रेजिस्टेंस वैल्यू दिखा रहा है। अब दोस्तों यह पुराना वाला ट्रांजिस्टर आपको दिखाते हैं। सेम मीटर का प्रोड लगाए हैं। तो यह दोस्तों 285 और इस पर दोस्तों 304 इसका रेजिस्टेंस वैल्यू है। ठीक है, अब मीटर का प्रोड उलट के चेक करेंगे। तो पुराना वाला पहले चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों इस पर भी 304 रेजिस्टेंस वैल्यू बता रहा है, जबकि ऐसा नहीं बताना चाहिए था। अब इस पर देखिए दोस्तों हम मीटर का प्रोड उलट के चेक किए
तो देखिए दोस्तों, इसमें दोस्तों नहीं दिखा रहा है, कोई भी रेजिस्टेंस वैल्यू नहीं दिखा रहा है। तो यह न्यू ट्रांजिस्टर हमारा सही है, यह पुराना वाला दोस्तों खराब हो चुका है। तो हम नया ट्रांजिस्टर दोस्तों इस किट में लगाते हैं। दोस्तों बहुत बारिश हो रहा है और करकट से छाया हुआ है, इसलिए बहुत आवाज़ हो रहा है, इसलिए हमें क्षमा करेंगे। तो इसमें दोस्तों हम न्यू ट्रांजिस्टर लगा लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको चेक कराएंगे, दिखाएंगे। दोस्तों हम इस ट्रांजिस्टर को, न्यू ट्रांजिस्टर को लगा दिए हैं और दोस्तों इसको सोल्डिंग भी कर दिए। ये देखिए दोस्तों, हम इसको सोल्डिंग भी कर दिए हैं। चलिए दोस्तों, अब हम इस रेजिस्टेंस को, हॉरिजॉन्टल सेक्शन का जो सप्लाई रेजिस्टेंस है, यहाँ पर 2.2 ओम्स का 2 वाट का रेजिस्टेंस, 1 से 2 वाट का रेजिस्टेंस लगे हुए रहते हैं। इस रेजिस्टेंस को दोस्तों हम सोल्डिंग कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, रेजिस्टेंस हमारा यहाँ पर है। और दोस्तों अच्छा हुआ कि हम पहले चेक कर लिए, न तो दोस्तों हमारा खराबी हॉरिजॉन्टल सेक्शन में निकला, न तो सप्लाई देते तो फिर 110 वोल्ट का दोस्तों हमारा डायोड जो है दोस्तों हमारा जल जाता। चलिए ये तो हो गया। अब देखते हैं कि हमारा डायोड अब जलता है कि टीवी हमारा स्टार्ट हो जाता है। अगर फिर भी जो है दोस्तों, अगर हमारा डायोड जल जाता है तो हमको नेसेसरी ईएसटी बदलना पड़ेगा, तभी यह टीवी ठीक हो पाएगा। तो दोस्तों हम 110 वोल्ट की सप्लाई वाला जो रेजिस्टेंस होता है उसको जोड़ दिए हैं। अब जो है दोस्तों हम टीवी में सप्लाई देंगे और सीरीज सप्लाई देंगे। सीरीज बोर्ड से सीरीज सप्लाई देंगे और सीरीज बोर्ड में 200 वाट का बल्ब लगा हुआ होना चाहिए, हमारे पास है दोस्तों। चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारे 200 वाट का बल्ब है और ये हमारा सीरीज बोर्ड है, यह सीरीज लाइन है। तो सीरीज बोर्ड आप बनाना जानते हैं तो ठीक है, नहीं तो दोस्तों आपको वीडियो के एंड स्क्रीन पे सीरीज बोर्ड बनाने का विधि मिलेगा, आप वहां से सीरीज बोर्ड बनाने का विधि देख लीजिए। उस वीडियो को टच कर, लिंक को टच करके और सीरीज बोर्ड अपने घर में बना लीजिए। और कुछ टीवी का फोल्ट जो है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, नीचे तीर के निशान ऐसा बना हुआ रहता है नीचे डिस्क्रिप्शन, उसमें दोस्तों आप क्लिक कीजिएगा तो वहां पर अनेकों वीडियो का लिंक मिलेगा जो खराबी टीवी, सीआरटी टीवी के खराबी को बनाने का तरीका बताया गया है। ठीक है, तो चलिए अब हम टीवी में सीरीज सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों टीवी में हम सीरीज सप्लाई दिए हैं, टीवी हमारा स्टार्ट होकर बंद हो जा रहा है। तो चलिए अब हम टीवी में डायरेक्ट सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि अब टीवी चालू होता है कि नहीं। तो दोस्तों हमारा टीवी चालू नहीं हुआ, हमारा टीवी से धुआं दे रहा है। ये देखिए इस रेजिस्टेंस से धुआं दे रहा है, ये बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है। तो दोस्तों हमारा खराबी अभी इस टीवी में है। तो अब दोस्तों हमको यह ईएसटी नया लगाना ही पड़ेगा, लगता है कि इस टीवी में। दोस्तों सबसे पहले इस किट को हम अच्छी तरह चेक कर लेते हैं कि आखिर इस टीवी में जो खराबी था वह सामान हम लगा दिए हैं, लेकिन टीवी हमारा स्टार्ट क्यों नहीं हुआ और अब क्या खराब है। दोस्तों हमारा ज़्यादातर शक है कि हमको ईएसटी नया लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसको अच्छी तरह चेक कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको बताएंगे कि आखिर इसमें खराबी है क्या। ठीक है, तो दोस्तों हमको अच्छी तरह चेक करने के बाद पता चला है कि जो हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर जब हम लगाए थे, न्यू चेक करके लेकर लगाए थे, और जब हम सप्लाई देके स्टार्ट किए हैं तो यह जो ट्रांजिस्टर है हमारा, यह पुनः जल गया है, ख़राब हो गया है। तो दोस्तों यह ख़राब क्यों हुआ है, इसके लिए दोस्तों हम यह पीएफ को ख़राब होने से होता है तो सारा पीएफ चेक कर लिए, हॉरिजॉन्टल सेक्शन का पार्ट भी हम अनेकों चेक कर लिए हैं, लेकिन हमारा खराबी कहीं नहीं दिखा रहा है। हमारा खराबी दोस्तों यही बता रहा है। तो फर्स्ट में दोस्तों यह डायोड कटा था और उसके बाद दोस्तों यह ख़राब था, तो दोनों नया लगाए थे। तो इसके बाद भी दोस्तों हमारा यह पुनः ख़राब हो गया। तो दोस्तों अब हमको जब भी हम इसमें नया ट्रांजिस्टर लगाएंगे तो यह फिर ख़राब हो जाएगा। तो दोस्तों हमको यह ईएसटी नया लगाना पड़ेगा यहाँ पर। तो नया एक बार ईएसटी लगा कर और दोस्तों इसको स्टार्ट करके देखेंगे कि अब ख़राब होता है कि नहीं। दोस्तों इसमें हो क्या रहा है कि जब हम इसमें सप्लाई दे रहे हैं तो सप्लाई हमारा ओके चल जा रहा है, हॉरिजॉन्टल सेक्शन में पूरी तरह सप्लाई हमारा ठीक बता रहा है। ठीक है, और जब हमारा ईएसटी स्टार्ट हो रहा है, जब ईएसटी बन रहा है तो बनने की प्रक्रिया में दोस्तों शॉर्ट लग रहा है, और वही शॉर्ट के कारण दोस्तों यह ट्रांजिस्टर जल जा रहा है और यहाँ डायोड जो है मेन सप्लाई दोस्तों ख़राब हो जा रहा है। तो यानी ईएसटी में जो स्टार्टिंग ईएसटी में जो है दोस्तों हमारा प्रॉब्लम हो गया है, तो हमको ईएसटी नया लगाना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों यह न्यू ईएसटी है और इस ईएसटी का नंबर होता है दोस्तों 4014 के या 1010A, दोनों में से कोई भी ईएसटी हम यहाँ पर लगा सकते हैं। यह चाइना किट है, तो इसमें भी दोस्तों ईएसटी में भी नंबर होता है
आपको दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों 4014K और 1010A यह दोनों EST दोस्तों एक के होता है। ठीक है, तो इस EST को हम बाहर निकाल कर और नया EST लगाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करा के दिखाएंगे कि, और यह ट्रांजिस्टर भी दोस्तों शॉर्ट हो गया है। तो चलिए आप ट्रांजिस्टर को एक बार पुनः चेक करा के दिखा देते हैं, नहीं तो कहिएगा कि नहीं दिखाए। देखिए दोस्तों यह ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट हो गया है। देखिए दोस्तों यह ट्रांजिस्टर शॉर्ट बता रहा है। मीटर का प्रोड उलट के भी चेक करेंगे तो देखिए यह शॉर्ट दिखा रहा है। ठीक है, और यह सारे पिन पर दोस्तों शॉर्टिंग दिखा रहा है, जबकि हम हॉरिजॉन्टल सेक्शन का ट्रांजिस्टर नया लगाए थे। तो हम इस ट्रांजिस्टर को अभी निकाल लेंगे और दोस्तों EST नया लगाएंगे। और एक बार दोस्तों हम इस ट्रांजिस्टर को निकाल कर और सप्लाई दे के दिखाते हैं कि सप्लाई हमारा ठीक होता है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों हम यहाँ से हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल लिए हैं और यह PF, ये तीनों PF दोस्तों, यह डायोड या सब कुछ हम चेक कर लिए हैं, कंडेंसर भी, कैपेसिटर भी चेक कर लिए हैं, लेकिन दोस्तों हमारा खराबी किसी में नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों अब हमको EST नया लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों अब एक बार आपको सप्लाई देकर दिखा देते हैं। सप्लाई दोस्तों हमारा सही हो जा रहा है। चलिए दोस्तों टीवी में सप्लाई दे दिए। आप देख लीजिए दोस्तों कि हम वोल्टेज नाप के दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों वोल्टेज हमारा बिल्कुल सही है, और जब हमारा EST बन रहा है दोस्तों तभी यह इसमें शॉर्टिंग हो जा रहा है और सप्लाई खराब हो जा रहा है और हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर खराब हो जा रहा है। ठीक है, तो अब जो है दोस्तों हमको EST बाहर निकाल लेते हैं और न्यू लगा लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अच्छी तरह दिखाएंगे। देखिए दोस्तों हमने यह पुराना वाला EST बाहर निकाल दिया है। इसका कनेक्शन ऊपर से किट से छटकाना है और ये न्यू EST लगा कर दोस्तों हम कनेक्शन कर दिए हैं। अब दोस्तों हम EST कैप को यहाँ से निकालेंगे और पिक्चर ट्यूब पर जो पुराने वाले के कनेक्शन लगा हुआ है इसको बाहर निकाल लेते हैं और ये वाला का कनेक्शन कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों फिर हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर को हम यहाँ पर न्यू ट्रांजिस्टर भी लगाएंगे और उसके बाद दोस्तों आपको टीवी स्टार्ट करके और फिर आपको दिखाएंगे कि अब हमारा प्रॉब्लम सही हुआ कि नहीं हुआ। तो सब कुछ हम कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको चेक करा देंगे एक बार, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया है। ठीक है दोस्तों, EST कैप को जब भी बाहर निकालें तो इसको डिस्चार्ज करके निकालें। तो एक प्रोड देखिए दोस्तों हम मीटर का प्रोड लिए हुए हैं, एक प्रोड को हम यहाँ सटाएंगे और दूसरे प्रोड से दोस्तों हम EST को कैप में सटाएंगे और दोस्तों इसको डिस्चार्ज करेंगे, नहीं तो यह चार्ज रहता है लाइन भी मार देगा। यह दोस्तों डिस्चार्ज हो गया। अब दोस्तों इसको पकड़ेंगे तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत हमको नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, हमने सब कुछ लगा के कनेक्शन कर दिया है। हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर भी दोस्तों न्यू लगा दिया है फिर से एक बार दोस्तों। और अब दोस्तों हम इसमें सप्लाई देंगे और टीवी को स्टार्ट करके देखेंगे कि अब हमारा टीवी स्टार्ट होता है कि नहीं। अगर दोस्तों हमारा प्रॉब्लम सेम रह जाएगा, हमारा प्रॉब्लम दूर नहीं होगा, तो दोस्तों हमको लास्ट में देखिए युग कॉइल लगा हुआ है, यह युग कॉइल को बदलना पड़ेगा। ठीक है, तो दोस्तों युग कॉइल बहुत बाई चांस खराब होता है, युग कॉइल जल्दी खराब होता नहीं है, ज़्यादातर दोस्तों EST ही खराब होता है। तो हम EST न्यू लगा दिए हैं। चलिए आपको एक बार आप टीवी स्टार्ट करेंगे और मीटर को हम DC मोड में सेट किए हुए हैं और दोस्तों टीवी का सप्लाई भी आपको नाप के दिखा देंगे। ठीक है, अब हमारा प्रॉब्लम जो है दोस्तों पूरी तरह ठीक हो चुका है। चलिए दोस्तों हम सीरीज सप्लाई देंगे। तो दोस्तों देखिए हम टीवी में सप्लाई दे दिए, टीवी भी हमारा स्टार्ट हो गया है दोस्तों, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए दोस्तों 110 वोल्ट की सप्लाई दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सप्लाई हमारा बिल्कुल सही आ रहा है, इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों टीवी की स्क्रीन पे अब हमारा लाइट भी आ गया है। चलिए आपको टीवी के स्क्रीन दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा टीवी का स्क्रीन पूरी तरह ठीक है और टीवी के स्क्रीन पर लाइट आ गया है। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम था वह था EST में, और EST के ख़राब होने के वजह से ही दोस्तों हमारा जो पावर सप्लाई के डायोड जला था और हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर जल गया था दोस्तों। ठीक है, और इसमें दोस्तों हॉरिजॉन्टल आउटपुट ट्रांजिस्टर लगाते ही जल गया था, सप्लाई देते ही जल गया था। तो हो रहा था यही दोस्तों कि EST जब हमारा बन रहा था, स्टार्ट हो रहा था, तब हमारा इसमें शॉर्ट लग रहा था और दोस्तों सप्लाई को बैठा दे रहा था, सप्लाई हमारा ड्रॉप कर जा रहा था, जिसके कारण दोस्तों हमारा पार्ट जो है खराब हो जा रहा था।
तो अब इसमें टीवी में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, यह पूरी तरह दोस्तों ठीक हो गया है। टीवी की स्क्रीन पे लाइट भी अब आ गया है। अब दोस्तों हम इसमें AV कोड लगाएंगे और पिक्चर वगैरह सब कुछ क्लियर आएगा। चलिए आपको संतुष्टि के लिए पिक्चर भी चला के दिखा देते हैं। दोस्तों हमने AV कोड लगा दिया है, ये देखिए यहाँ पर AV पिन है और यह दोस्तों AV पिन इसको लगाने के लिए आगे से है, तो हम आगे से AV पिन लगा दिए हैं। अब दोस्तों हम टीवी को स्टार्ट करेंगे हैं और आपको अब पिक्चर दिखाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारा टीवी के स्क्रीन पर पिक्चर भी आ गया है। चलिए आप पिक्चर देख लीजिए। ये देखिए दोस्तों हमारा टीवी पूरी तरह ठीक हो गया है। पिक्चर और लाइट दोनों दोस्तों हमारा टीवी में सही आ गए हैं, ठीक है। तो अब हम दोस्तों पिक्चर से इसको दोस्तों ESD को घुमाकर और इसको दोस्तों अच्छी तरह मिला लेंगे। यह दोस्तों एक बैग फिक्स हो जाएगा। पिक्चर और लाइट दोस्तों हम इससे एडजस्ट कर लेंगे और दोस्तों इसको पूरी तरह अब कस देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो बाईं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों कमेंट जरूर करें कि आपको इस वीडियो से क्या सीखें और कितना आपको अच्छा लगा, ठीक है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।